इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर आनवी कामदार की मौत रील्स बनाते वक्त खाई में गिरने से हो गई। रायगढ़ जिले के मानगांव में कुंभे झरने के पास वीडियो शूट करते समय वो अनबैलेंस होकर खाई में गिर गई। 6 घंटे ढूंढने के बाद वे अधमरी अवस्था में नीचे पाई गई और इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। इनके इंस्टाग्राम पर 2.5 लाख से ज्यादा फॉलोवर्स थे। दुनिया में फेम पाने की चाह में कुछ लोग अपनी जिंदगी को दांव पर लगा देते हैं। ये अकेली नहीं है, कई लोग ऐसा करते हैं। समझदारी दिखाएं, आपका फेम आपके लाइफ से ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सेफ रहें, तरीके से वीडियोस बनाएं। इस इंसिडेंट से हमें बहुत कुछ सीखने की जरूरत है। सब्सक्राइब फॉर मोर। थैंक्स फॉर वॉचिंग।